हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं बहुत टेस्टी फ्लफ़ी स्पंजी रेसिपी जो कि है पार्ले जी बिस्किट से बना बहुत ही इजी केक। इसमें नो एग, नो माइक्रोवेव, नो ओवन, सिंपल हम इसे घर के भगोने में बेक करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने पार्ले जी के कुछ बिस्किट्स लिए हैं। मैं इसको क्रैक करके मिक्सर जार में डाल दूंगी और आप घर की नॉर्मल चीनी यूज़ कर सकते हैं, पीसी भी यूज़ कर सकते हैं। सब एक साथ मिक्सर जार में पिस जाएगा। तो मैं इसे कम से कम 15 सेकेंड्स के लिए ग्राइंड कर लूँगी मिक्सर जार में। एकदम फाइन पाउडर आपका रेडी हो जाएगा। देन आपको रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ मिल्क यूज़ करना है, अप्रॉक्स 1 कप, कि आपकी कंसिस्टेंसी बैटर की अच्छी बने। तो उसमें मैंने इनो फ्रूट साल्ट यूज़ करा है 1 पैकेट। नॉर्मल आता है ना 8 रुपये वाला, बस मैंने वही 1 पैकेट यूज़ करा है। आपको बड़ा छोटा नहीं यूज़ करना है, आप ये यूज़ करिए। लगभग 2 टेबल स्पून के करीब होता है। फिर आप इसको एक बार अच्छे से मिक्सर जार में ग्राइंड कर लीजिए। ग्राइंड किया अच्छे से आपका इससे बैटर बन जाएगा। आपको कुछ मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। बढ़िया कंसिस्टेंसी का आपका बैटर तैयार हो चुका है। तो अब मैंने केक टिन ले ली है। उसमें आप चाहे तो ग्रीस करके बटर पेपर भी लगा सकते हैं, या तो नहीं है तो आप नॉर्मल मैदा से डस्टिंग कर दीजिए, वही बटर पेपर का ही काम करता है। तो अब मैंने इसको डस्ट करके एक्स्ट्रा मैदा हटा दिया है। अब मैं अपना बैटर पूरा अच्छे से केक टिन में डाल लूँगी। उसके बाद आप अपनी केक टिन को टैप करें जैसे कि एयर बबल्स रिलीज हो जाए एक्स्ट्रा। देन आप भगोना लें, उसमें स्टैंड या फिर कटोरी रखें। नमक वमक कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल अपना केक टिन उस पर रखें और 30 से 35 मिनट के लिए प्लेट रख के बेक करें। देन आप प्लेट हटा के देखिए और टूथपिक या नाइफ से डाल के देखिए, आपको बिल्कुल क्लीन टूथपिक अगर दिखे तो इट्स रेडी, और ना दिखे आप 5 मिनट के लिए और बेक कर सकते हैं। देन आप उसे डिमोल्ड कर लीजिए ठंडा होने के बाद ही। 10-15 मिनट ठंडा हो जाने के बाद उसे डिमोल्ड करिए। देन आप उसका ऊपर टॉप सरफेस रिमूव कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। अगर आप डेकोरेट कर रहे हैं तो आप रिमूव कर दीजिए, वरना आप नॉर्मली भी इसे खा सकते हैं। तो मैं इसको डेकोरेट करना पसंद करूँगी। तो मैंने इसमें हर्शीज़ सिरप यानी चॉकलेट सिरप, जो कि बच्चों को बहुत पसंद होता है, मैं वही चॉकलेट केक बना रही हूँ। तो मैंने ऊपर से चॉकलेट सिरप भी डाल दिया है। आप स्पैचुला से इसको अच्छे से स्प्रेड कर सकते हैं। तो अब मैंने इसको स्प्रेड कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी, आप कुछ भी इसमें लिख सकते हैं, डिज़ाइन बना सकते हैं व्हिपिंग क्रीम से। सो गाइस, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कर दीजिए, जिससे आपको मेरी आने वाली रेसिपीज़ चुटकियों में मिल जाएंगी। थैंक यू गाइस।